साफ भी करना पड़ेगा, काफ़ी डस्ट जमा हुआ है इसमें। पहले हम इसको साफ कर लेते हैं, थोड़ा बहुत इसको साफ करते हैं। चिल्ला मत, यहाँ वीडियो बननी है। साफ करते हैं यार, ये घुसेगा नहीं इसके अंदर, आना छेद के अंदर। ये साफ हो गया है और इसको ऐसे लगाएंगे। यहाँ शोर बहुत होता है, वीडियो बनाने नहीं देते। आपको भी सुनना ही पड़ेगा रिंगटोन लगा दें, इनकी दिक्कत है जो। ये देखिए हो गया, हल्ला मत करो, यहाँ बहुत शोर कर रहे हैं ये, मारना पड़ेगा इनको, इनकी आंतें काटनी पड़ेगी। चीकू पुल के नीचे बुड्ढा था, मर गया। हाँ कैसे मर गया? सर्दी की वजह से। ये देखिए हो गया।
हो गया, आ गया, ये भी लग गया है। फ्यूज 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 पड़ा था ना इसका, कहाँ गया इसका ढक्कन नहीं था। ये देखिए फ्यूज की क्या हालत हो गई है, इसको चेक करना है हमें। ये दो सर्किट हैं, जरूरी नहीं है कि